दोस्ती आराम की से जिंदगी आराम से खत्म आराम से। करनी अबे थी तो सालू ये भाई क्या कर बोल दिया, अब छोड़ तो दिया मालिक हमें कैसे। छोड़ेगा नहीं। अबे ईद फुल्लू तेरे मुबारक साथ काम और करने ईद में कहाँ मुझे से उठा बहुत के मजा देता आता देखो। है। अरे मालिक मैं वाह कारीगर ही इतना अच्छा हूँ। अबे साली ये क्या कर रहा है, तुझे यहाँ से ये ईंट लाने देखा के लिए किसने मन बोला? मतलब कैसे सारा कैसे काम चल रहा खराब कर अच्छा दिया। दिखा हाँ हाँ, दीवार ही और गिरा दी। पीछे और पीछे और देखो पीछे और देखो बस रुक जा सबे साले दीवार ही पूरी खत्म कर दीवार दी। गिरा दी तूने। एक काम ढंग से नहीं होता। देखो इस बार कोई गलती नहीं वो होनी। कैसे अबे कर रहा है हरामखोरो खत्म। पकड़ो पकड़ो पकड़ो। अब तो पक्का मालिक नौकरी से निकाल देगा। काम हो गया बेटा, नीचे आ जा। बचे क्यों भाई बोल। फिर क्या हो गया। अरे हरामखोर मेरी उंगलियों का तो भरता बन गया। हाँ हाँ। चलो ना पापा, तुम तो फालतू में टेंशन ले रहे हो।